अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाई मेरा नाम मोहम्मद सनाउल्लाह। मैं सूलीबेले यानी कि बेंगलुरु रूरल डिस्ट्रिक्ट से उसकोड़ा तालुक से आकर हूँ। मैं ई बेडर में काम कर रहा हूँ। ई बेडर के प्रोडक्ट्स मैं तुमने दिया था जो तुम इस्तेमाल कर रहे हो प्रोडक्ट। वो प्रोडक्ट इस्तेमाल करने के पहले तुमने क्या मसले थे, क्या क्या प्रॉब्लम था, इस्तेमाल करने के बाद तुमने क्या रिजल्ट मिला, तुम्हारा इंट्रोडक्शन के साथ तुम्हें इसकी तफसील बताओ। मेरा नाम केवी दादा पीर, मैं कोराडेरा में रहने वाला है, तुमकुर डिस्ट्रिक्ट। ये प्रोडक्ट 1 महीने के आगे मैं लिया था। 1 महीने के आगे में लिए के बाद मुझे 2-3 दिन में पाँव हाथों पाँव जलाना थे, दर्द थे, पूरा पेन पूरा क्लियर हुआ। अब अल्लाह फजल से बहुत अच्छा है बॉडी। और ये पानी पीने से बीमारी अंदर कितने भी बीमारी रहती हैं वो पूरे कंट्रोल होती हैं। हमने वीजिंग प्रॉब्लम बचपन से था, हमें 1-2 दिन के बाद इंजेक्शन लेना था, इंग्लिश मेडिसिन लेना था। अब ये पानी पिए जब से 15 दिन से 20 दिन से अस्पताल को जाकर नहीं। और हमें ये बेल्ट यूज़ करने से हम ना थकान नहीं हो रही है। और एक बात क्या कहते हो, मुझे पहले शौक था ऑपरेशन करना का, ऑपरेशन डॉक्टर बोले थे, और खून गिरता था, मसाले के टाइम ज़्यादा खाने से खून गिरता था। इंशाल्लाह 20 को 25 दिन के अंदर पूरा बीमारी ख़त्म हुई है। अल्लाह फजल से मैं सेहतमंद से हूँ। तो तुम्हें लोगों को क्या बोलना चाहती, पब्लिक को तुम क्या बोलना चाहती हैं प्रोडक्ट के बारे में? इसका ये प्रोडक्ट यूज़ करने को से हर घर में भी ये प्रोडक्ट होना चाहिए। ये प्रोडक्ट होने से कोई सी बीमारी भी 180 बीमारियाँ है तो भी इंशाल्लाह ख़त्म करने की एक आसानी से ये ज़रिया बनकर है। ये हमारा डॉक्टर सागर जोशी साहब को एक बहुत बड़े 17 साल से मेहनत पढ़कर ये प्रोजेक्ट बनाकर हैं। ये इस्तेमाल करने से इंशाल्लाह 180 बीमारियों के शिफा मिलता है। ठीक है, जज़ाकल्लाह।